नमस्कार भाइयों बहनों, मेरी माँ दुर्गा ज्ञान की वाणी यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि आपने अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि आप पा सकें हमारे हर वीडियोस के फ्रेश अपडेट्स। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि हमें हिचकी क्यों आती है और इसके पीछे क्या वैज्ञानिक कारण है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। दोस्तों, हिचकी हमारे डायफ्राम सिकुड़ने से आती है। दोस्तों, डायफ्राम एक मांसपेशी होती है जो छाती के खोखल को हमारे पेट के खोखल से अलग करती है। यह सांस लेने की प्रक्रिया में बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। दोस्तों, फेफड़ों में हवा भरने के लिए डायफ्राम का सिकुड़ना बहुत ज़रूरी होता है। अब सवाल उठता है कि हिचकी क्यों आती है। तो दोस्तों, होता यह है कि डायफ्राम को नियंत्रित करने वाली नाड़ियों में कुछ उत्तेजना होती है जिसकी वजह से डायफ्राम बार बार सिकुड़ता है और हमारे फेफड़े तेजी से हवा अंदर खींचते हैं। ऐसा जोर जोर से हंसने, तेज मसाले वाला खाना खाने, जल्दी जल्दी खाने या फिर पेट फूलने से हो सकता है। यानी उत्तेजना का कारण होती है हवा। आमतौर पर ये डकार से बाहर आ जाती है, लेकिन कभी कभी ये खाने की तहों के बीच फंस जाती है। हिचकी इस हवा को बाहर निकालने का उपाय है। हिचकी रोकने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ाना जरूरी है। इसलिए दोस्तों, धीरे धीरे पानी भी पीना चाहिए क्योंकि तेज तेज पानी पीने से भी हिचकी आती है। तो यही कारण होता है कि हमें हिचकी आती है। तो दोस्तों, हम आशा करते हैं कि आपको समझ में आ गया हो कि हिचकी क्यों आती है और इसके पीछे क्या वैज्ञानिक कारण है। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो को पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। हम फिर लौटेंगे नई वीडियो के साथ। तब तक नमस्कार, जय माता दी।